दोस्तों आज 220 का चेन सॉकेट चेंज करना है क्योंकि इसमें प्रॉब्लम ये है कि जब चलाते समय कट कट की आवाज आ रही है। तो कट कट की आवाज कहाँ से आ रहा है दिखाता हूँ मैं आपको। पास करो, ये देखो इसके दांत पूरे घिस चुके हैं। ये वाला ये ये तो इसको रिपेयरिंग किया जाएगा अभी। बने रहो वीडियो में। अच्छा सर, कभी भी इसमें मारना नहीं है। कई लोग क्या करते हैं, इसको खोलते समय इसमें मारते हैं। अगर मारना ही है तो दो चूड़ी कसना है, इसको हल्का मारना है। अगर तब भी नहीं आ रहा है, उसके बावजूद भी नहीं आ रहा, तो आपने क्या करना है, इसको ढीला करना है दोनों साइड का, इधर का भी इधर का भी। एक 12 नंबर से लगता है, एक 14 नंबर लगता है इसमें। उसके बाद क्या करना, हल्का नीचे को करना टायर। हाँ तब आएगा। तुम्हारी वीडियो स्टार्ट झुका नीचे छोड़ आ गया। तुमने ना तुमने हाँ अरे हाँ दांत ना हाँ तीखे से नहीं होता ना। जो चेन में गड्ढा होता है ना, इसका मोटाई उसका मोटाई बराबर होना है। अगर वो पतला हो गया, ये पतला हो गया, मोटाई है, तो क्या होता है, दांत में दांत नहीं फंसता है। नहीं सॉकेट आता है। हाँ सर मोहन को हाँ ये तो बनी दिया हाँ कई दिन जाना वही दुकान में खाली सामान खरीद ये लाया बेची जाएगा, ये लाया बाइक कोई चीज लाया, सब बेची ये और है हाँ इसमें टिश्यू है, सब में टिश्यू है, कोई भी टिश्यू पाएगा। ये हो गया कंप्लीट। इसको करते साइड अप, नहीं पाना लगता है ना, है ना।
भाई साहब कस्टमर हां आप बोलिए खा ले ये खा ले किसी दे हां पैसे दे बात है भाई पैसा दे तो सब तो लेकिन बढ़िया वाला कस्टमर अंदर है जो 30 रुपए दिया हां खराब मत बिना बोला बिना बता वो बैंक की बात है वो भाई का चलना देगा भाई के नाम से भाई को तीसरे ड्यूटी करेगा दूसरा चार्ज करेगा तो 5000 फर्स्ट 5 बार जीरो डेप वाला हां हां भाई का पता 0 डेप वाला आज के मतलब प्रतिदिन ये मैंने जनवरी में करा तो बैंक से करा रखा है ये और सब चीज फिट है मेरा ही सिला है दैट दिखे हां अच्छा हां वो हां nah ini YouTube channel sih kan aku lolong kan sana kan kaya uma saya nih kan yo cheese pa ka banas ki ka banas ini kan main kan चलो बोलो चल दो itu kayak dari batu हाँ मतलब ये बहुत बड़ी बात है मैं टैक्सी गाड़ी खरीद के पर्सनल वाली स्टाइल में चला रहा हूँ क्यों दूसरा देखो Tadi gak ada. Hah? Dia udah mati sana. Tuh ini tuh. Hah? Bisa ini kali. Yang punya kopi. Tuh mas. Sini teman. Nah, just pun. Ini masih saja. Hah? Nah. Panas no? बस है अब यहाँ पे तो यहाँ भी चाहिए यहाँ भी चाहिए
14 नंबर पाना 12-14। दोस्तों इसमें चेन स्पोकर डाल दिया है मैंने। अब इसको लॉन्ग रैप पे चलेंगे एक बार, तो दिखाता हूँ मैं कैसा काम हो रखा है। ग्रीस भी लगा दिया, क्योंकि फर्स्ट राउंड में ग्रीस ही लगाना पड़ता है। अब जब ये ग्रीस दोबारा गाड़ी धोने के बाद धुल जाएगा तो फिर इंजन ऑयल लगाएंगे, जो खराब वाला तेल होता है। अभी ग्रीस लगा रखा है। अब देखो इसमें चल रहा है, आवाज भी बिल्कुल कट कट की नहीं है। सुनाता हूँ, देखो स्मूथ चल रहा है। जो भी आवाज है भी ग्रीस का ही है। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसी नई नई वीडियो के लिए लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों चेक करते हैं एक बार कैसी चल रही है बाइक। तो सर कैसा चल रहा है? एकदम स्मूथ, हाँ, एकदम स्मूथ चल रहा गाड़ी। अब पहले कैसा था? पहले चेन से कट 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 की आवाज आती, अब बिल्कुल कोई आवाज नहीं आ रहा है। एकदम स्मूथ हो गई गाड़ी अब। मजा आया? बिल्कुल मजा आ गया।